ओके गाइस, तो आज की इस वीडियो में आपको दिखाने वाला हूँ जीपीयू एंटी सैग ब्रैकेट्स कैसे लगते हैं, कैसे फिक्स होते हैं। तो किशन सर, ये कैसे फिक्स होते हैं? भाई इसको फिक्स करने का तरीका काफी इजी है लेकिन काफी क्रिटिकल भी है भाई। ओके ना, तो ये देखिए आपका मदरबोर्ड में ATX और M-ATX का मदरबोर्ड का जहाँ सॉकेट रहता है उसके हिसाब से यहाँ होल के अंदर आपको एक स्क्रू फिक्स करना पड़ता है। यहाँ एक स्क्रू फिक्स होता है, यहाँ बॉटम में एक हो जाता है ताकि ग्राफिक कार्ड आपका बेंड ना हो। इसको एक प्रोफेशनल तरीके से करना पड़ता है, काफी ईजी है। अगर आपको डिटेल चाहिए डिस्क्रिप्शन पे लोकेशन है, नंबर है, कॉन्टेक्ट कर सकते हो।